الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرات علماء کرام اور معزز حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ میرے لیے بڑی مسرت اور سعادت کا بھی موقع ہے اور آزمائش کا بھی کہ آپ حضرات سے یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملاقات کا شرف عطا فرمایا. یہ سعادت اور مسرت کا موقع ہے اور آزمائش کا اس لیے کہ حضرات علماء کرام کی محفل میں کچھ لب کشائی مجھے ہمیشہ ایک جسارت معلوم ہوئی ہے. بالخصوص اس وجہ سے بھی کہ اس محفل میں یوں تو آپ سبھی بڑے ہیں لیکن آپ میں سے بعض حضرات ایسے ہیں کہ جو مجھ سے عمر میں بھی بڑے، علم میں بھی بڑے، عمل میں بھی بڑے، وہ بھی موجود ہیں. آپ سے میں سے بہت سے حضرات تو وہ ہوں گے جو درجے میں بڑے ہیں، علم میں بڑے ہیں، مگر عمر میں مجھ سے چھوٹے ہیں. لیکن بعض حضرات وہ بھی ہیں کہ جو عمر میں بھی بڑے ہیں. حضرت مولانا عبدالرشید ربانی صاحب جو میرے برابر میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہمارے دارالعلوم کی یادگار ہیں. جب دارالعلوم ایک بے آب و گیا صحرا میں قائم کیا گیا تھا اور اس وقت میں مشکاۃ شریف کے سال میں تھا اور یہ دور حدیث کے سال میں تھے، اور یہ اس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں جو دارالعلوم جب اس علاقے میں جو آج کورنگی کہلاتا ہے منتقل ہوا، تو پہلی جو جماعت فارغ ہوئی تھی مولانا عبدالرشید ربانی صاحب اس کے چشم و چراغ تھے. تو یہ مجھ سے عمر میں بھی بڑے، علم میں بھی بڑے، درجے میں بھی بڑے، اور اس درجے کی اور بڑائی ہی کا ایک ثمرہ یہ بھی ہے کہ وہ اس اجتماع میں تشریف لائے اور مجھے یہاں بیٹھنے کی تاکید فرما کر مجھے عزت بخشی. اللہ تعالیٰ ان کے درجات میں پہم ترقی عطا فرمائے. تو حضرات علماء کرام سے کوئی بات کرتے ہوئے اس لیے ایک آزمائش محسوس ہوتی ہے کہ سب اہل علم ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے کام لیے ہیں، تو ان سے میں کیا نصیحت کی بات کروں، اور اگر کچھ کرنی بھی ہوتی تو مجھ سے پہلے میرے بہت ہی عزیز اور محترم بھائی مولانا حنیف جالندری صاحب نے اپنے بہت ہی مختصر مگر جامع اور معنی خطاب میں ان تمام اہم نکات کو بیان کر دیا کہ جو ہم سب کے لیے مشعل راہ ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لیکن جب یہ اجتماع ہو ہی گیا اور مجھے اس کام کے لیے بٹھا ہی دیا گیا، تو پھر وہی بات جو مولانا حنیف صاحب نے فرمائی کہ تکرار، بزرگوں سے سنی ہوئی باتوں کا کچھ تکرار کر لیا جائے جس کا مخاطب خود اپنا نفس پہلے ہے اور باقی حضرات بعد میں ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ حضرات کو اس بات پر
तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस मुल्क में आप हजरात के ज़रिए ईमान और इल्म की शम्में रोशन फरमाई। मैं सबसे पहले इस मुल्क में सन 1978 में आया था, जब उस वक्त के हालात का आज के हालात से मुआज़ना करता हूँ तो ज़मीन व आसमान का फ़र्क नज़र आता है। उस वक्त लंदन जैसे शहर में भी ढूंढे से कोई मस्जिद तलाश करना मुश्किल था, और इस बात का तो तसव्वुर भी नहीं था कि इस मुल्क के अंदर उलूमे दीन के मदरसे कायम होंगे। और जगह जगह इस मुल्क के जो जहरीले असरात हैं वो ख़ुद मुसलमानों के अंदर नज़र आते थे। आज अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से इस मुल्क के चप्पे चप्पे पर न सिर्फ मस्जिदें हैं और बच्चों की तालीम गाहें हैं, बल्कि दौरे हदीस के मदारिस यहाँ पर कायम हैं, इस्लामी स्कूल यहाँ पर कायम हैं, इस्लामी कॉलेज यहाँ पर कायम हैं, और बच्चियाँ और तालिबात के लिए हिजाब के साथ तालीम और तरबियत का जो निज़ाम मौजूद है, अल्लाह तबारक व तआला का ख़ास फ़ज़ल व करम है जो चंद साल पहले उसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। बेशक तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये अजीम शान काम जो लिया वो आप हजरात ही से लिया। एक शख्स चाहे वो किसी दूर दराज की किसी छोटी मस्जिद में बैठकर इमामत कर रहा हो, मकतब की तालीम दे रहा हो, वो देखने में एक छोटा सा दायरा नज़र आता है, लेकिन ये ऐसा ही है जैसे एक चिराग छोटा सा रोशन कर दिया जाए। चिराग जहाँ भी होता है वह नूर ही फैलाता है, उससे रोशनी ही फैलती है, वो तारीखी को भगाता है। तो आप में से एक एक फ़र्द जो जहाँ काम कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह वो एक नूर फैला रहा है, और उस नूर के असरात मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में चप्पे चप्पे पर नज़र आते हैं। एक ज़माना था कि मेरे वालिद माजिद हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब कद्दसल्लाहु ताला सिर्रहू के पास, ये मैं उस ज़माने की बात कर रहा हूँ सन 55 से लेकर 60 तक की, कि यहाँ जो कुछ मुसलमान थोड़े बहुत आकर आबाद हुए थे वो ख़त लिखा करते थे कि यहाँ पर कहीं हमें हलाल गोश्त मैसर नहीं आता, तो किसी तरह आप ये फतवा दे दीजिए कि ताम अहल किताब अहलुल लकुम के तहत हम यहाँ पर जितना जो यहाँ का ज़बिया है वो इस्तेमाल करना कम अज़ कम हाजत और ज़रूरत की बुनियाद पर जायज़ है। तो हज़रत वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह उस वक्त ये फरमाया करते थे कि बाज़ हालात में ज़रूरत और हाजत की बुनियाद पर किसी दूसरे इमाम के कौल पर फतवा देने की भी गुंजाइश हो जाती है, और इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ मतरूक तस्मिया का ज़बिया हलाल है। लेकिन आज अगर हमने ये फतवा दे दिया तो उस मुल्क में कभी हलाल गोश्त मैसर नहीं आएगा। इसलिए हम आज ये सख्त फतवा देंगे, और वो हमें कोई तशद्दुद पसंद कहे या हमें कोई रिजात पसंद कहे या तकलीद आमा का ताना दे, लेकिन हमारा फतवा यही है कि जब तक मुसलमान ख़ुद अपने हलाल गोश्त का इंतज़ाम नहीं करेंगे उस वक्त तक उनके लिए गोश्त खाना जायज़ नहीं। तो उस फतवे का आज असर आप देख रहे हैं कि गली गली हलाल दुकानें कायम हैं। अगर उस वक्त ये फतवा दे दिया गया होता कि ज़रूरत की बुनियाद पर चलो खा लो, तो फिर
ये सूरत हाल पैदा ना होती, ये माहौल ना बनता। उस पर ये जो माहौल जिस तरह बना है और अल्हम्दुलिल्लाह बन रहा है, रोज़ बरोज़ उसमें तरक्की हो रही है, ये सब आप हजरात की कोशिशों का नतीजा है, आप हजरात की इखलास का नतीजा है, आप हजरात की जिद्दोजहद का नतीजा है। अल्लाह तबारक व तआला ने ये फजल इस फजल करम से आपको नवाजा, इस पर जितना शुक्र अदा किया जाए कम। तो एक तरफ तो यह बात है कि अल्लाह तबारक व तआला ने यह नूर आपके ज़रिए फैलाया, दूसरी तरफ जो मौलाना हनीफ साहब ने अल्लाह ताला इनको तरक्यात ज़ाहिर और बातिन अता फरमाए, माशाल्लाह इनको अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सी नस्बतों से नवाजा है, अपने जद अमजद की नस्बत इनको हासिल है, और अल्लाह तबारक व तआला ने अब इस वक्त हमारे मदारिस दीनिया और जामियात दीनिया का कि जिस खिदमत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इनको मुंतखब फरमाया, और उस उम्र में मुंतखब फरमाया कि जिस उम्र में आम तौर से इस तरह की ज़िम्मेदारी इंसान कबूल के लिए कबूल करना भी मुश्किल होता है और उसको चलाना भी मुश्किल होता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के ख़ास फजल व करम से, इनके मुंह पर कहने की बात नहीं है, लेकिन हम सबको ज़रूर ये महसूस करना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने उस नाउमरी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इनसे उस वफाक की इतनी बड़ी खिदमत ली है। अल्लाह तबारक व तआला इनको दीन और दुनिया की सलाह व फलाह और तरक्यात ज़ाहिर और बातिन से नवाजे, उसका बेहतरीन अजर अता फरमाए। तो ये बात जो कह गए मुख्तसर से अल्फाज में, वो हकीकत में बड़े पते की बात है, और जैसे मैं अर्ज़ किया कि तकरार करना चाहता हूँ, तो ये आयत करीमा जो उन्होंने पढ़ी थी, फ़लौला नफ़र मिन कुल फ़िरक़तिन मिन्हुम ताइफ़तुन लियतफ़क़्क़हू फ़िद्दीन वलियुन्ज़िरू क़ौमहुम इज़ा रजऊ इलैहिम लअल्लहुम यहज़रून। तो इस आयत करीमा पर मुझे याद है कि मेरे वालिद माजिद क़द्दसल्लाहु ताला सिर्रहू ने एक मरतबा दारुल उलूम में कई हफ्ते इस आयत की तफसीर पर बयान फरमाया, और उसके एक एक लफ्ज़ में जो सबक पिन्हा हैं उनको इस तरह खोल कर बताया कि कभी उस तरफ तवज्जो देने की नौबत ही नहीं आई। उनमें से दो बातें दोहराने को दिल चाहता है, वो बात ये कि जो अल्फाज इस्तेमाल फरमाए गए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हम तालिब इल्मों के लिए, वो यह के लिए तफ़क़्क़हू फ़िद्दीन वलियुन्ज़िरू क़ौमहुम इज़ा रजऊ इलैहिम। तो इन दो लफ्ज़ों के बारे में जो कुछ हज़रत वालिद माजिद क़द्दसल्लाहु तआला सिर्रहू ने फ़रमाया था, वो इस मुख्तसर वक्त में कर दूँ तो शायद हम लोगों के काम आ जाए। फरमाया कि एक तो लफ्ज़ अल्लाह ताला ने इस्तेमाल फरमाया लिए तफ़क़्क़हू फ़िद्दीन, यह नहीं फरमाया कि लिए तअल्लमुद्दीन, लिए तअल्लमुद्दीन ज़्यादा सादा आसान और मुख्तसर लफ्ज़ था बनिस्बत ये तफ़क़्क़हू के जिसके लिए सिला भी फ़ी का लाना पड़ा। अगर बराह रास्त लिए तअल्लमू फरमा देते तो वो मुतअद्दी बिदूनी सिला होता। लिए तफ़क़्क़हू फ़िद्दीन फरमाया, तो फरमाया वजह उसकी ये है कि इल्म के माना है जान लेना, तो तनहा किसी बात का जान लेना मुजीब फजीलत नहीं होता, सिर्फ जान लेना कोई मुजीब फजीलत नहीं, जानने वाला तो शैतान भी था, इबलीस भी था, और फरमाया कि इतना जानने वाला था, इतना इल्म उसके पास था कि इमाम राजी को भी जाते जाते शकस दे गया। वाकया सुना होगा, जाते जाते इमाम राजी को जैसे इंसान को भी शकस दे गया। इल्म तो उसके पास भी था, अकल भी बड़ी थी, अकल ऐसी थी कि अगर उसके दलील को जो उसने अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेश की खालिस अकल की बुनियाद पर रद्द करना चाहो तो कोई रास्ता नहीं कि खलकता नहीं
من نار وخلقته من طين, تو صرف عقل کی بنیاد پر اگر جواب دینا چاہو اس دلیل کا تو ہمارے لیے مشکل ہے اس عقل کی بنیاد پر جواب دینا. تو عقل بھی بہت تھی, علم بھی بہت تھا, بلکہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چار عین تھے اس کے اندر. عالم بڑا تھا, عین عالم کا, اور عاقل بڑا تھا کہ دلیل ایسی پیش کر دی, اور فرمایا عابد بڑا تھا کیونکہ روایات میں ہے کہ پہلے عبادت بھی بہت کرتا تھا. تو عالم بھی تھا, عاقل بھی تھا, عابد بھی تھا. فرمایا چوتھے عین کی کمی تھی کہ عاشق نہیں تھا. اگر عشق ہوتا تو پھر یہ نہ کہتا کہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, تو میرا خالق ہے, تو مجھے جو حکم دے رہا ہے میرا کام تو یہ ہے کہ اس کے آگے سر جھکا دوں. تو عالم تھا, عابد تھا, عاقل تھا, مگر عاشق نہیں تھا. اس کے نتیجے میں اتنا گمراہ ہوا اور اتنا خوار ہوا. تو علم تنہا جان لینا یہ کافی نہیں, فضیلت کا معیار نہیں. اور اگر یہ ہوتا تو شبلیس بھی بڑا ہوتا. علم کے لحاظ سے آپ دیکھ لو, یونیورسٹیاں یہاں پر بھی ہیں, اسلامک اسٹڈیز کے شعبے اس میں جو قائم ہیں, اور امریکہ میں بھی قائم ہیں. مستشرقین اس پر اندر جو کچھ تحقیقات لکھ رہے ہیں, جن کتابوں کے حوالے دیتے ہیں, بعض اوقات ہمارے اچھے اچھے علماء کو بھی ان کتابوں کا پتہ نہیں ہوتا. ایسے ایسے مقالات لکھے جا رہے ہیں, علم ہے موجود. تو تنہا علم کافی نہیں, بلکہ جس چیز کی کو حاصل کرنا ہے فرمایا لیے تفقہ فی الدین, دین کی سمجھ حاصل کرنا. وہ دین کی سمجھ محض کتاب سے نہیں آتی, محض علم سے نہیں آتی. وہ دین کی سمجھ رکھنے والے کی صحبت سے آتی ہے. وہ جس کے پاس دین کی سمجھ ہو. وہ سمجھ کیا ہے؟ وہ سمجھ یہ ہے کہ کس وقت میرے دین کا مجھ سے کیا مطالبہ ہے, کس وقت دین کا کیا مطالبہ ہے. اس وقت وہ جو متقاضا اور جو مطالبہ ہوتا ہے, اس تقاضے اور مطالبے پر عمل کرنے کا نام ہے تفقہ فی الدین. حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ کے زمانے میں ایک بستی تھی جہاں پر ارتداد کا فتنہ پھیرا ہوا تھا, زبردست ارتداد, لوگ مرتد ہو رہے تھے. تو وہاں کچھ لوگ تھے کہ جو ابھی مرتد کھلم کھلا نہیں ہوئے تھے, مگر انہوں نے کافروں کسی باتیں شروع کر دی تھیں. تو حضرت وہاں تشریف لے گئے ان مسلمانوں کے پاس جو ابھی تک مسلمان تھے, مرتد نہیں ہوئے تھے. ان سے کہا, بھائی تو ہم نے سنا ہے تم لوگ, وہ شدھی کی تحریک چل رہی تھی, تم شدھی کی تحریک کے اس میں اسلام چھوڑ رہے ہو. تو نا جی نا, ہم تو مسلمان ہیں. انہوں نے جواب میں کہا, نا ہم تو مسلمان ہیں, ہم تو تازیہ اٹھاویں, ہم تو تازیہ اٹھاویں, تو ہم تو مسلمان ہیں. تو اس نے کہا, اچھا تم تازیہ اٹھانے کا, کیا اٹھایا کرو تازیہ, یہ تازیہ اٹھانا مت چھوڑنا. سبحان اللہ. اب بظاہر تو تازیہ اٹھانے کا فرمانا کہ بھائی تازیہ اٹھایا کرو, یہ بدعت کہو اس کو, رسم کہو, جو کچھ کہو, اس کا جواز نہیں. لیکن فرمایا کہ اس وقت کفر اسلام کی علامت بن گیا ہے یہ. تو اگر ان کو اس وقت تازیہ سے روکا جائے گا تو یہ سیدھے مرتداد کی گود میں جائیں گے, اور اس وقت اگر ان کو کم از کم اس پر روک دیا گیا تو آگے پھر ان کی اصلاح کا راستہ نکلے گا. تو یہ ہے علم میں اور تفقہ فی الدین میں فرق, کہ کس موقع پر دین کا کیا تقاضا ہے اور دین کا کس چیز میں فائدہ ہے. تو اس بات کو اختیار کرنا یہ تفقہ فی الدین ہے. کوئی اب اگر اٹھا کے فتویٰ پوچھو, کہ ایک مولوی صاحب آئے تھے, انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہاں گاؤں والوں سے کہ تم تازیہ اٹھایا کرو,
तो उस मौलवी साहब का क्या हुक्म है? तो उसका फतवा जो खालिस इल्म के बुनियाद पर दिया जाएगा जिसमें तफक्कुह ना हो, तो वो यही होगा कि भाई वो गलत काम, गलत बात कही उन्होंने, गुमराही की बात कही, ऐसे आदमी को गुमराह समझना चाहिए। लेकिन किस मौके पर, किस मरहले पर, किस दर्जा, किस चीज़ में ढील दी जाए और किस चीज़ में सख्ती इख्तियार कर ली जाए, ये चीज़ जो है ये तफक्कुफिद्दीन है। और ये तफक्कुफिद्दीन सिर्फ किताब पढ़ने से हासिल नहीं होता, ये सिर्फ दर्जगाह में बैठकर डिग्रियां हासिल करना, असनाद हासिल करने से हासिल नहीं होता, ये बुज़ुर्गों की सोहबत से हासिल होता है, न किताबों से, न कॉलेज से, नज़र से पैदा दीन होता है, बुज़ुर्गों की नज़र से पैदा। तो वो दरहकीकत वो समझ है जिसको हासिल करने का हुक्म दिया गया, के लिए तफक्कहू फिद्दीन, दीन की समझ पैदा करना, किस वक्त क्या तकाज़ा। इस पर अगर आदमी, और मैं तो इख्तसार करके हज़रत वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह की बात नकल कर रहा हूँ, वरना हज़रत ने इसके ऊपर कई हफ्ते बयान फरमाया। हज़रत मौलाना मुजफ्फ़र हुसैन साहब कांधलवी रहमतुल्लाह, हज़रत मौलाना मुजफ्फ़र हुसैन कांधलवी, अजीब इंसान अल्लाह ने पैदा किया था। वो एक मरतबा अपने एक साथी के साथ कांधले से पैदल सफ़र कर रहे थे, दिल्ली जा रहे थे, तो रास्ते में मगरिब की नमाज का वक्त आया तो देखा कि कोई नमाज पढ़ने की जगह मिले, तो एक बस्ती थी वहाँ पर देखा तो एक मस्जिद तो है, बिल्कुल वीरान पड़ी हुई है, गर्द गुबार में अट्टी हुई है। तो वहाँ उन्होंने कहा चलो यहाँ नमाज पढ़ते हैं। नमाज पढ़ने के लिए वहाँ दाखिल हुए, कोई आदमी ना आजमदार, अजान दी तो अजान के ऊपर भी कोई चल के नहीं आए मस्जिद में। हज़रत ने उसके ऊपर झाड़ू दी, गर्द गुबार हटाया, अजान वो फिर जो साथी थे उनके साथ मिलकर जमात की। बाद में बड़ा अफसोस हुआ कि या अल्लाह, यहाँ पर बस्ती में मुसलमान भी मौजूद हैं और अजान की आवाज़ भी हुई, कोई बंदा नमाज पढ़ने के लिए नहीं आता। तो हज़रत बस्ती वालों के पास गए जो मुसलमान थे, उनसे पूछा कि भाई मस्जिद खाली वीरान पड़ी हुई है, आप लोग नमाज के लिए नहीं आते? कहा जी बात असल में यह है कि हमारे जो गांव के एक जो नवाब साहब हैं वो अन्नास वलादीन मुलुकहिम, तो वो नमाज से बिल्कुल बेपरवाह हैं, दीन से काफिल हैं और आते नहीं, अगर वो आना शुरू कर दें तो सारी बस्ती नमाज को आ जाएगा। कहा कि अच्छा मुझे पता बताओ नवाब साहब का। नवाब साहब के पास पहुँचे, नवाब साहब से कहा कि भाई आप मुसलमान हो, मस्जिद वीरान पड़ी है, अगर आप जाया करो मस्जिद में तो नमाज भी हो जाएगी, आपको सारे इंसानों का सवाब आपको मिलेगा। तो हज़रत की बातों में इखलास तो था, तबीयत पर कुछ असर तो हुआ, कहने लगा कि मौलाना नमाज पढ़ने का तो मैं चला जाऊँ मगर दो काम ऐसे हैं मैं छोड़ नहीं सकता। अब क्या काम है? कि एक तो ये कि मैं शराब पीता हूँ और मेरे पास फाहिशा औरतें आती हैं, और दूसरी बात ये कि मैं वुज़ू नहीं कर सकता, वुज़ू मेरे बस से बाहर, तो इसलिए नमाज कैसे पढ़ूँ बगैर वुज़ू के। हज़रत ने फरमाया कि अच्छा तो ऐसा करो, आप एक बात का वादा कर लो। मैंने क्या? कि बगैर वुज़ू के पढ़ लिया करो नमाज, बगैर वुज़ू के नमाज पढ़ लिया, लेकिन वादा कर लो कि नमाज आप जाओ जो बगैर वुज़ू के पढ़ोगे दूसरे लोग देख के भी आ जाएंगे। बगैर वुज़ू के नमाज कैसे? कहा कि मैं कह रहा हूँ बगैर वुज़ू के पढ़ो। तो उसने कहा अच्छा ये तो मैं वहाँ कर लूँगा, लेकिन बगैर वुज़ू के मेरे सिस्टम में आ नहीं रहा, कैसे कब आसमों में आए ना आए आप मुझसे वादा कर लो बगैर वुज़ू के पढ़ना। और जहाँ तक वो और बातों का ताल्लुक है, वो तुम घर में जो कुछ करते हो करा करो, लेकिन नमाज को आ जाएगा, वादा करो। अब उसके बाद कोई रास्ता नहीं था, उसने कहा जी अच्छा वादा करता हूँ कल जोहर के वक्त से नमाज को जाऊँगा। हज़रत वहाँ से उठे, दोबारा मस्जिद में गए, दो रकअतें पढ़ी, सजदे में गिरे, खूब रोए,
जयपुर। खूब रोए और रो के दुआ मांगी कि अल्लाह मैं यहाँ तक तो ले आया, अब वुजू कराना आपका काम। ये कहकर अगले दिन जोहर का वक्त आया तो नवाब साहब को वादा याद आया। जब जाने लगे तो दिल ने ये कहा कि खुदा के बंदे पहले दिन तू जा रहा है नमाज पढ़ने के लिए, तो आज तो वुजू कर ले। आप वुजू क्या, तू गुसल कर ले। तो गुसल किया और गुसल करके मस्जिद पहुंचे और नमाज पढ़ी। और उसके बाद अल्लाह तबारक वताला दिल ऐसा बदला, ऐसा बदला कि जो और खुराफात लगी हुई थी वो भी छोड़ कर। अब अगर कोई पूछे कि भाई माना मुजफ्फर हुसैन साहब ने उसको कह दिया कि बगैर वुजू के नमाज पढ़ ले, तो किताबों में तो ये लिखा है कि बगैर वुजू के अगर तहावुरन नमाज पढ़े तो आदमी काफिर हो जाता। तो तन्हा इल्म की बात तो ये थी, लेकिन तफक्कुह फिद्दीन ये था। तो लिए तफक्कुह फिद्दीन फरमाया गया, तो फरमाया कि हमारा काम, हम तालिबे इल्मों का काम सिर्फ हरूफ व नकूश का इल्म हासिल करना नहीं है, दीन की समझ हासिल करना है। किस वक्त किस बात का क्या तकाजा है, दीन का क्या तकाजा है, उस पर अमल करना, और वो सोहबत से हासिल होता है। और सोहबत के बाद फिर दूसरी बात जो फरमाई, वलियुनज़िरु कौमकुम, अपने कौम को क्या करें, इंतजार करें। और हज़रत वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि लफ्ज़ तर्जमा उर्दू में करोगे तो यही होगा कि डराएं, लेकिन उर्दू में डराने का एक ही लफ्ज़ है बेचारे के पास उर्दू में, और कोई लफ्ज़ नहीं। अरबी ज़बान में हर किस्म के खौफ के लिए अलग लफ्ज़। इंतज़ार जो होता है, डराना, इंतज़ार वाला डराना, एक तो डराना वो होता है जो सांप से डराए, बिच्छू से डराए, डाकू से डराए, मूजी अफराद से डराए, उसके लिए इंतज़ार नहीं आता। इंतज़ार वो होता है कि जो किसी की शफकत की वजह से, किसी पर शफकत की वजह से किसी को डराया जाए कि तुम्हें नुकसान पहुंच जाएगा, मुझे डर लग रहा है तुम्हारे इस नुकसान से, खुदा के लिए अपने आप को इस नुकसान से बचा लो, यह है इंतज़ार। तो फरमाया कि सारे कुरान करीम में आप देखें कि नज़ीर नज़ीर नज़ीर, और अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के लिए नज़ीर का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया गया है। तो नज़ीर के माना के अंदर ये बात दाखिल है कि कौम दूसरे की शफकत और महब्बत की वजह से उसको डराया जाए, जैसे बाप बेटे को डराता है, जैसे बाप अपने औलाद को डराता है, जैसे कोई उस्ताद अपने शागिर्द को डराता है, वो शफकत मद्देनज़र होती है उसकी। तो वहाँ उसको ताना देना मकसूद नहीं होता, उसको बुरा भला कहना मकसूद नहीं होता, बल्कि उसकी शफकत मकसूद होती है। वो है लियुनज़िरु कौमहुम, और उसी का एक पहलू वो है जिसकी तरफ माना ने इशारा किया था कि सुखन दिल नवाज, कि बात ऐसी हो जो दिलों में उतर जाए। गाली का जवाब गाली से नहीं देंगे, गाली का जवाब फूलों से दिया जाता है, गाली का जवाब अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से अंबिया कराम को ये तौफीक होती है कि पैगंबर को कहा जा रहा है कि इन्ना लनरा कफी सफाहतिन व इन्ना लनज़ुन्नुका मिनल काज़िबीन, कोई मुझ जैसा होता तो कहता है तू बेवकूफ़, तेरा बाप बेवकूफ़, तेरा दादा बेवकूफ़, लेकिन पैगंबर क्या जवाब देता है, या कौमी लैस बी सफाहत, या कौमी लैस बी सफाहतुन वलाकिन्नी रसूलुम मिन रब्बिल आलमीन। तो गाली दी जा रही है तो गाली को एक मसला बनाकर उसका जवाब दे दिया। हज़रत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह को खुतबे के दौरान, तकरीर के दौरान खड़े होकर एक आदमी कहता है कि मौलाना हमने सुना है कि आप हरामजादे हैं, खुतबे तकरीर के दौरान। आज ज़रा हम तसव्वुर तो करें, कोई आदमी अगर खड़े होकर हमें कहे तो अव्वल तो हम क्या जवाब देंगे उसको, और अगर हम नहीं तो हमारे हवाली मवाली जो हैं उसकी तिक्का बोटी नोच
नोट डालेंगे। मौलाना इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह का जवाब यह था, भाई आपको गलत इत्तला मिली, आपको गलत इत्तला मिली, मेरी वालदा के निकाह के गवाह तो अब भी दिल्ली में मौजूद। उसको गाली को मसला बनाकर जवाब दे दिया। तो इंतजार के अंदर शफकत है, उसमें मोहब्बत है, उसमें नफरत नहीं है। फरमाया कि कुफर से नफरत है, काफिर से नहीं है, गुनाह से नफरत है, गुनाहगार से नहीं है। नफरत उस शख्स से नहीं है, उससे मोहब्बत है, उस पर तरस है, उसका डर है। फरमाया कि मैं तुम्हें कौलियां भर भर कर जहन्नम से निकालने वाला हूं। यहां तक कि अल्लाह ताला फरमा रहे लअल्लका बाख़िउ नफ्सका अल्ला यकूनू मुमिनीन, अपनी जान हलाकत में डाल दोगे इनके ईमान न लाने की वजह से। तो ये जो है जहां पुरसोस के उस दिल में ये आग लगी हुई है कि किसी तरह मैं अपनी इस कौम को किसी तरह बचा ले जाऊं। ये सूरत जो है, हालांकि ऐसे भी मौके कुरान करीम में बयान फरमाए जहां पर पता था तकरीबन कि मैं कुछ कहूंगा तो असर भी नहीं होगा। फिरौन के मामले में अल्लाह ताला की इल्म अज़ली में तो ये बात थी कि ये ईमान लाने वाला नहीं, लेकिन फरमाया जा रहा है कि लअल्लहू यतज़क्करू अव यख्शा, अल्लाह ताला के इल्म में तो है कि वो काफिर होकर मरेगा, लेकिन ए मूसा ए हारून तुम बहसे दाई मुबल्लिग के जब जाओ तुम्हारे दिल में ये उम्मीद जरूर होनी चाहिए कि लअल्लहू यतज़क्करू अव यख्शा। और कई फतायज़ूना कौमन अल्लाहु मुहलिकुहुम कहा जा रहा है, हैं? तो जवाब में क्या कालू माज़रतन इल्ला रब्बिकुम वलअल्लहुम यहतदून, तो मैं कम से कम अल्लाह के सामने में जवाब दे सकूंगा कि मैंने अपना पैगाम पहुंचा दिया था, वलअल्लहुम यहतदून, और शायद अल्लाह तबारक व तआला उनको हिदायत दे दे। तो चाहे बज़ाहिर हालात सुनने वाले की तरफ से कबूल के आसार न हो, तब भी हुक्म यह है दाई को कि वो अपने दिल में ये उम्मीद की शमा जलाए रखे कि शायद मेरी बात उसके लिए कारामद हो जाए। ये तरीका अगर हम लोग इख्तियार कर लें, अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से हमारे दिलों में भी वो शफ़क़त, वो लगन, वो धुन पैदा फरमा दे जो अल्लाह तबारक व तआला ने पैगंबरों की खासियत रखी थी। तो हज़रत मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि अल उलमा व वरसतुल अंबिया फरमाया गया, तो वारिस जो होता है वो मोरिस की हर चीज़ में हिस्सेदार होता है। सुई भी अगर छोड़ कर गया है कोई मोरिस, उस सुई में भी हर वारिस का हिस्सा होगा। तो अंबिया के जब वारिस हैं तो अंबिया के वारिस में अंबिया किराम की जितनी खसूसियात हैं, जितनी भी सिफात हैं, जितने भी उनके जज्बात हैं, उन सब में विरासत चलेगी। और उसका एक हिस्सा यह है कि दिल में ये लगन हो, ये तड़प हो कि किसी तरह हमारी कौम राह रास्त पर आ जाए। ये दो चीज़ें होंगी कि तवक्को फिद्दीन और शफ़क़त के साथ, लगन के साथ दूसरों तक बात पहुंचाने की एक तड़प होगी, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व ताला उसके काम में बरकत भी अता फरमाएंगे। और इसके लिए मैं आखिरी बात जो अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि ये महज किताबें पढ़ लेने से ये चीज़ हासिल नहीं होती, बुज़ुर्गों की सोहबत से हासिल होती है। अब इस वक्त हमारे पास वो बुज़ुर्ग मौजूद नहीं हैं, लेकिन एक अल्लाह तबारक व तआला का करम है कि उनके हालात, उनके मलफूजात, उनके सवाने वो महफूज हैं। तो हम, मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि हम तालिब इल्मों को ये चाहिए कि जो हमारे अकाबिर हैं, जिनके ज़रिए अल्लाह ताला ने हमें यहाँ तक पहुँचाया है, उनके हालात और मलफूजात को अपना वजीफ़ा ज़िंदगी बनाएं। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि
असल चीज़ तो बुज़ुर्गों की सोबत से हासिल होती है, लेकिन अगर किसी को वो मैसर ना हो तो उनके हालात और मलफूजात जो हैं वो सोहबत के कायम मुकाम हो जाते हैं। तो हज़रत नाना पीर रहमतुल्लाह अलैह से लेकर हज़रत मदनी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत उस्मानी रहमतुल्लाह, इन हज़रात तक और उनके बाद के हज़रात तक इन सब के सवाल मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। उनका मिजाज, उनका मजाक, उनका तरीक़ेकार, ये सब मौजूद है। उसके पढ़ने से भी वो सोहबत वाला फ़ायदा हासिल हो जाता है, लेकिन अफसोस यह है कि हम लोग उससे भी गाफिल हैं। और हम नाम ले, जिनके नाम लेवा हैं उनके हालात भी हमें मालूम नहीं। सवाने कासमी है, तज़किरतुर रशीद है, अशरफ़ुस सवाने है, तज़किरतुल खलील है, कितने हैं जिन्होंने इसको पढ़ा होगा। वो तो मैं समझता हूँ कि ऐसी चीज़ें हैं कि बार बार पढ़ी जाए और उनको अपना वजीफ़ा बनाया जाए, क्योंकि उसके ज़रिए वो सिफात जिनके ज़रिए अल्लाह ताला ने उनके उनका नूर फैलाया है वो हम तक मुंतकिल हो सकती हैं अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम से। तो मैं गुजारिश करूँगा कि हम सब इस बात का इरादा करें कि इन हज़रात के हालात और मलफूजात को अपनी ज़िंदगी का एक वजीफ़ा बनाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की रहमत से उम्मीद है कि इसके ज़रिए हमारे अंदर भी वो किसी न किसी दर्जे में सिफात अल्लाह ताला पैदा फरमाएंगे जो हमारे काम में मज़ीद तासीर पैदा करे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। भाई ये मसला जो है ना ये इस वक्त यहाँ करने का नहीं है, किसी वक्त अल्लाह ताला तौफीक देगा तो कहीं ख़ास किसी मजलिस में हो सकता है। ये भी मामला ऐसे हैं, मामलात ऐसे हैं कि इसमें भी अपने बुज़ुर्गों के तरीक़े को समझने की ज़रूरत है कि भाई इख्तलाफ़ राय भी होता है, इख्तलाफ़ किसी चीज़ में इख्तलाफ़ भी हो जाता है, लेकिन हर इख्तलाफ़ की कुछ हदूद होती हैं, उन हदूद के अंदर उसको अगर इख्तलाफ़ को रखा जाए तो वो फितना नहीं पैदा करता। तो अगर है इख्तलाफ़ तो वो इख्तलाफ़ ना हो, इख्तलाफ़ होने के ऊपर इत्तेफाक पैदा कर लो कम अज़ कम, और उसको समझो कि भाई ये एक दयानतदाराना इख्तलाफ़ है, उसको गवारा किया जाए। और अगर कोई कोशिश हो सकती हो बाहम मिलजुल कर बैठ कर बात करने की तो वो भी कर ली जाए, लेकिन इस मजलिस में उसके ऊपर उसका तज़किरा करने से कोई हासिल नहीं। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله وصحبه ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يا رحمن الرحيم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدي انك على كل شيء قدير يا ارحم الراحمين اپنے فضل و کرم اپنے رحمت سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمارے اعمال و اخلاق کی اصلاح فرما اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمیں آپ نے فضل و کرم سے جو کچھ علم کا جو حصہ عطا فرمایا اے اللہ اس کی حقیقت بھی عطا فرما، اس کی روح بھی عطا فرما، اس پر عمل کی توفیق بھی عطا فرما یا اللہ ہمارے ہم طالب علم ہونے کے لحاظ سے ہمارے اوپر جو ذمہ داریاں ہیں یا اللہ ان کو بطریق احسن پورا کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہر طرح کے شر سے فتنے سے اے اللہ ہماری ہمارے گھر والوں متعلقین احباب سب کی حفاظت فرما اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين امين برحمتك